जब हम न्यू लिटरेचर की बात करते हैं इंग्लिश में, तो उसे जब पढ़ते हैं तो पाते हैं कि उसकी विषय वस्तु ज़्यादा आधुनिक है और आजकल के संघर्षों के परिप्रेक्ष्य में वो हमें ज़्यादा निकट महसूस होता है। तो इस न्यू लिटरेचर में नॉन ब्रिटिश, नॉन अमेरिकन, नॉन इंडियन इंग्लिश लिटरेचर आता है, यानी इसमें कैरिबियन, कनेडियन, ऑस्ट्रेलियन आदि साहित्य आता है। तो न्यू लिटरेचर के कुछ विशिष्ट कविताएं देखते हैं। ruins of a great house, Derek Walcott, a Caribbean poet. Judas Mervyn Morris, a Caribbean poet. Tijik Kamau Edward Braithwaite, a Caribbean poet. Africa David Diop, an African poet. The Mystic Drum Gabriel Okara, an African poet. A common hate enriched our love and us, Dennis Bruce, an African poet. A common hate enriched our love and us, David Bruce, an African poet. Indian Reservation Kogna Vaga, A.M. Clean, a Canadian poet. Time Alan Carnot, the poet of New Zealand. House and Land, Alan Carnot, the poet of New Zealand. Your attention please, Peter Porter, an Australian poet. First Neighbor, P.K. Page, a Canadian poet. Bust, Earl Burney, a Canadian poet. The Bear on the Delhi Road, Earl Burney, a Canadian poet. तो आज हम इस न्यू लिटरेचर में अ कॉमन हेट इनरिच्ड आवर लव एंड अस, जो कि डेनिस ब्रूट्स की कविता है, उसका अध्ययन करेंगे। डेनिस ब्रूट्स साउथ अफ्रीकन स्वतंत्रता सेनानी, प्रखर स्वतंत्रता सेनानी और कवि थे। ब्रूट्स खेलों में भी उतनी ही रुचि लेते थे और जो रंगभेद की नीति थी अफ्रीका की, जिसे एपार्थीड या रेशियल डिस्क्रिमिनेशन कहा जाता है, उसके विरोध में उन्होंने सक्रिय संघर्ष किया था। उनको बहुत बार जेल में डाला गया था, यातनाएं दी गई थीं, उनको शूट भी किया गया था, बच गए थे वे। तो वे बहुत ही संघर्षशील व्यक्ति थे। उनकी कविताएं पॉलिटिकल हैं, राजनीतिक हैं, और उनकी इस कविता को देखते हैं और उसके बाद इसे विस्तार से पढ़ते हैं। ये जो कॉलोनाइजेशन के जो दुष्प्रभाव हैं और उसका जो सबसे विकृत रूप अफ्रीका में एपार्थीड या रेशियल डिस्क्रिमिनेशन, रंग भेद के रूप में देखा गया था, उसी पर एक कविता है। डेनिस ब्रूट्स गांधीवादी विचारधारा जैसे कि जो घृणा है वो हमारे प्यार को बढ़ाएगी। अ कॉमन हेट इनरिच्ड आवर लव एंड अस, वो हमें और हमारे प्यार को इनरिच करेगी, बढ़ाएगी, समृद्ध करेगी। तो इस पॉलिटिकल कविता को देखते हैं। Escape to parasitic is disgust
discreet, expensive usage stifle us. The plangent wines become acidulous. जो पैरासिटिक ईज है, परजीवी सहजता है, यानी जब कोई संघर्ष हो रहा होता है, युद्ध हो रहा होता है, तो कुछ लोग एक तटस्थता या आराम को महसूस कर रहे होते हैं। पैरासिटिक ईज, तो वो हमें उससे मुझे या उससे पोएट कहता है उससे घृणा है। जो चुप्पी होती है, संघर्ष के समय कुछ लोग चुप रहते हैं, वह उसके को स्टिफल करता है, उससे बहुत ही बेबस करता है, उसको बहुत ही ज़्यादा परेशान करता है। स्टिफल जैसे गला दबा देना। और जब कोई चीज़ बहुत चुपचाप कोई वाइन रख दी जाती है तो खट्टी हो जाती है, उसमें किण्वन फर्मेंटेशन हो जाता है। तो ये उसकी उस पोएट जो है एक मेटाफर दे रहा है। रिच फूल्स नॉटेड टू रिवोल्टिंग क्लाउड्स ऑफ गिल्ट एंड एंगर इन आवर क्यूसी गट्स, रिमेंबरिंग द हंग्री comfortless. Rich fools knotted to revolting clouds, यानी जो बेवकूफ़ हैं और वे इस विद्रोह का जो हंसी उड़ा रहे हैं, अंततः जो विजय है वो जो लोग संघर्ष कर रहे हैं उनकी होगी। इन ड्रॉटी angles of the concrete strains are seared by salt winds under brittle stars. We found a poignant end to tenderness. कवि कहता है कि अंततः वह जो है सफल होगा, उसे एक जो लक्ष्य जो उसके मन में वेदना प्रकट करता रहा है उसे प्राप्त होगा। एंड शार्पर देन आवर स्ट्रेन द पैशन अगेंस्ट आवर लैंड्स डिसफिगरमेंट एंड टेंशन। लैंड्स डिसफिगरमेंट यानी हमारा देश जिसे तोड़ा जा रहा है, उसे विकृत किया जा रहा है, और उसका जो हमारे तनाव है। हेट गॉज्ड आउट डीपर लेवल्स फॉर आवर पैशन, और जो घृणा है वो हमारे पैशन को और गहरी करेगी और डीप करेगी और गहन करेगी और बढ़ाएगी। ए कॉमन हेट इन रिचर्ड आवर लव फॉर अस, जो सामान्य घृणा है वो हमारे प्यार को और हमें समृद्ध करेगी। द पोएट। डेनिस ब्रूट्स was born in Harare, Zimbabwe in 1924, Africa, of South African colored parents and grew up the eastern Cape Town of Port Elizabeth. डेनिस ब्रूट्स जिम्बाब्वे में पैदा हुए थे। साउथ अफ्रीकन मूल के काले माता पिता के संतान के रूप में। ही डाइड इन केप टाउन इन 2009, केप टाउन में 2009 में उनका निधन हो गया। ब्रूट्स वाज इंस्ट्रूमेंटल इन फाउंडिंग द साउथ अफ्रीकन स्पोर्ट्स एसोसिएशन in 1959. Brooks was instrumental in founding the South African Sports Association in 1959 in order to overcome racial discrimination. The poems of Dennis Brooks give voice to the oppression of the people in South Africa due to the policy of racial segregation, apartheid. The poems of Dennis Brooks give voice to the oppression of the people in South Africa
ड्यू टू द पॉलिसी ऑफ रेशियल सेग्रीगेशन अपार्थीड। थैंक यू, धन्यवाद।